हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टीन व्लॉग। मैं हूं संध्या और मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो थोड़ा सा तबीयत जो है वो मेरा आज अभी 5-10 मिनट से ठीक है, तो मुझे शूट करना था। क्योंकि ऐसा हो जाता है ना कि ये जो है ये मेरा काम है, ये मुझे करना ही होता है। मैं ठीक रहूँ, बीमार रहूँ, कुछ भी रहूँ, बट मुझे ये शूट करना पड़ता है आप लोगों के लिए। और मुझे अच्छा भी लगता है, शूट वगैरह करना मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो सर्दी जुकाम तो है ही है, बुखार भी है, देन टू मैं आके बैठी हूँ कैमरा के सामने। तो आज का जो चैलेंज है वो होने वाला है स्नीजिंग चैलेंज, और वो भी मिरर में। तो स्नीज जो होगी वो कवर नहीं होगी, तो रियल स्नीजिंग है। बट मुझे स्नीज लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है। मतलब अंदर से छींक निकल नहीं रही है बाहर, अंदर से फील हो रहा है कि अब आएगी बट वो नहीं आ रही है। तो इसके लिए मैं यूज़ करूँगी स्नीजिंग पाउडर का, साथ में स्नीजेस जो रहेंगे मेरे वो मैं इसी मिरर में करूँगी, ताकि आप लोगों को दिख पाए। कुछ कुछ जो कमेंट्स मैंने देखे हैं, कमेंट्स बहुत ज़्यादा मतलब आ जाते हैं। मैं जैसे ही वीडियो पोस्ट करती हूँ तो उसमें नोज़ ब्लोइंग का आता है, तो सॉरी गाइज, मैं नोज़ ब्लोइंग का चैलेंज नहीं एक्सेप्ट कर पाऊँगी। बट मेरे से जितना हो पाएगा मैं उतना करने के लिए रेडी हूँ, और मैं कर भी रही हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्किप मत करना, और अगर आपको ऐसे ही स्नीजिंग चैलेंज अगर आप लोगों को पसंद है तो मैं डेफिनेटली ये लेकर आऊँगी। कुछ कुछ चीज़ें आप मुझे बताओ कैसे क्या करना है, तो अगर मेरे से हो पाएगा तो मैं करने के लिए रेडी हूँ। ठीक है, मैं करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो वीडियो आप स्किप मत करो, क्योंकि मेहनत लग जाती है वीडियोस वगैरह बनाने में, एडिटिंग करने में, और उसमें फिर अगर नहीं उतना वो हो पाता ना तो मन दुखता है। तो चलिए, यहाँ पे मैंने स्नीजिंग पाउडर जो है वो ले लिया है। पूरा का पूरा मैंने एक नोज़ में डाला, सेकंड में भी ओ गॉड। काफी स्ट्रॉन्ग स्नीज था। ओ गॉड, ओ हो, काफी स्ट्रॉन्ग है। स्नीज मेरे बहुत टाइम से रुकी हुई है ना। हाँ हाँ। अलग ही फीलिंग होती है ये, सबसे ज्यादा रिलीफ। आजू आप देख सकते हो कितना स्ट्रॉन्ग है। हाँ। आंसू दिख रहा है। ऐसे परेशान हो रही, पूरी सर्दी मेरी, पूरी जुकाम। सर्दी की वजह से लिप्स की हालत देख सकते हो, मेरी आइज़ की हालत भी देख सकते हो। इसमें स्प्रेड देख सकते हो। दोपहर से छींक रुकी हुई थी, अब जाके तसल्ली हुआ है। बहुत अंदर से कुछ हो रहा है। आ जाता है ना तो काफी अच्छा होता है।
आ नहीं रहा है। और कुछ ट्राई करती हूँ। और तो कुछ मुझे मिल ही नहीं रहा है। तो अब स्नीजेस जो है मेरे वो कंट्रोल में है। अब नहीं आ रहे। तो चलिए अब आपको मिलूंगी मैं कल। टाटा, बाय बाय, टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ। मिलती हूँ आपको कल। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कमेंट्स भी कर देना, ठीक है। बाय, गुड नाइट।